मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं जी8x। तो आज का जो गेम है उसका नाम है SBK 16। तो SBK 16 गेम को डाउनलोड करने से पहले हम इसको देख लेते हैं इसका गेम प्ले कैसा है। तो इस गेम प्ले देखने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में हम चले जाते हैं। प्ले स्टोर में यहाँ पर जाके यहाँ पर लिखना होगा SBK 16। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आ गया SBK 16 और इसका गेम प्ले भी आ गया। तो हम इसको गेम प्ले देख लेते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड्स ये तो क्या है इसका गेम प्ले। तो इसके बाद इसको कैसे डाउनलोड करा जाए। तो फ्रेंड्स इसको डाउनलोड करने से पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और उसके ठीक नीचे आपको देखेगा दो लिंक, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप फिर गेम को डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर दो लिंक है, वो दोनों लिंक पे दोनों फाइल है, आप दोनों फाइल को ही आपको डाउनलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं डाउनलोड के बाद आपको वो फाइल पे जाना होगा। तो आप देख लेते हैं मैं यहाँ पर फोल्डर बनाया हुआ है इस फाइल का। तो फ्रेंड्स देख पा रहे हैं यहाँ पर जो फोल्डर है यहाँ पर दो फाइल आ जाएगा आपका। एक पहला हुआ APK और दूसरा फाइल है zip फाइल। APK जो है उसका इंस्टॉलेशन फाइल है और zip फाइल जो है वो गेम डेटा फाइल और आप उसको कैचे फाइल भी बोल सकते हैं। तो पहले क्या करना है, पहले हम लोगों को क्या करना है, वो जो zip फाइल है zip फाइल को हम लोगों को एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट कहाँ पर करना है दोस्तों, इसको देखने के लिए आप इसको दबाइए, एक्सट्रैक्ट कीजिए एक्सट्रैक्ट फाइल टू। तो एंड्रॉयड में जाना है आपको और यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो फ्रेंड्स देख पा रहे हैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो रहा है। तो एक्सट्रैक्ट का प्रोसेस थोड़ा लेंदी है लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी से एक्सट्रैक्ट होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जल्दी से एक्सट्रैक्ट हो गया। तो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट होने के बाद देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ से यहाँ आपको अंदर घुसना पड़ेगा इसका। तो यहाँ पर अंदर घुसने के बाद यहाँ पर क्या करना है, आपको इससे काट करना है। काट करने के बाद आपको क्या जाना है, पहले एंड्रॉयड में जाना है, उसके बाद OBB में जाना है और उसके OBB में यहाँ पर जाके आपको इसको पेस्ट कर देना है। तो फ्रेंड्स आपको गेम डेटा पहले पेस्ट करना है यहाँ पर। तो बैक में जाके आपको उस फोल्डर में जाना पड़ेगा जहाँ से आप इसको देखे थे। तो पहले मैं यहाँ पर चले जाता हूँ। यहाँ पर जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पर क्या आ गया है, तो यहाँ पर जो करना है, मैंने APK फाइल को अभी इंस्टॉल करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इंस्टॉल बटन मैं दबा दिया हूँ, इंस्टॉल हो रहा है। तो फ्रेंड्स अभी तक आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए लाता हूँ रोजाना एक गेम के वीडियो और इंस्टॉलेशन का प्रोसेस। और मेरे गेम के चैनल के आप बहुत पहले आपको मतलब आप बहुत जल्दी से गेम को इंस्टॉल कर ले सकते हैं यहाँ से। तो मैं यहाँ पर ओपन कर देता हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों यहाँ पर गेम स्टार्ट हो गया है। तो देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर गेम स्टार्ट हो गया है। दोस्तों यहाँ पर गेम के स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, पहली बार के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो देख पा रहे हैं दोस्तों इस गेम का इंस्टॉलेशन प्रोसेस बहुत ही आसान है, आप सभी इसको गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं। देख पा रहे हैं गेम स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर मैं कंटिन्यू कर देता हूँ और दोस्तों यहाँ पर इसको कैंसिल कर देना। और यहाँ पर जो ऐड आ रहा है तो कंसिक्यूटिव 2 ऐड्स आएगा यहाँ पर। पहला वाला तो मैं कैंसिल कर देता हूँ, उससे दूसरा वाला भी मैं कैंसिल कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर गेम को स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए ऐसे ही आप बड़े ही आसानी से SBK 16 को डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं। और आप अगर मेरे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए लाता हूँ रोजाना एक नया गेम के वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।